मेरे नबी ने फरमाया जो हलाल कमाई के लिए मेहनत करता है और उसका सर का पसीना पैर तक आता है, इसलिए वो पसीने पसीने हो जाता है कि अपनी बीवी को हलाल लुकमा खिलाए, अपने बच्चों को हलाल लुकमा खिलाए। तो जब वो शाम को घर लौटता है तो इस शान से लौटता है कि वो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता है जैसे अभी अपनी मां के पेट से पैदा हुआ।